गाइस ये दोनों यहाँ पर अंडे से फुटबॉल खेल रहे थे, लेकिन तभी वो अंडा इस आदमी के पैरों के नीचे आकर फूट जाता है। फिर वो आदमी उन्हें एक नया फुटबॉल बनाकर देने का वादा करता है, जिसके लिए वो एक लकड़ी लेकर आता है और अपने काम में लग जाता है। लकड़ी को अच्छे से साफ करने के बाद वो आदमी स्केल की मदद से लकड़ी पर कुछ इस टाइप के डिब्बे बनाता है और फिर उस लकड़ी को उन डिब्बों के आकार का काटने लगता है। वो ऐसे ही डिब्बे कई सारे बनाता है, जिसके बाद वो उन डिब्बों को ग्लू की मदद से आपस में जोड़ने लगता है। जब तक हमारा हीरो इन डिब्बों को आपस में जोड़ता है, तब तक आप कमेंट में बताओ कि क्या आप फुटबॉल खेलना पसंद करते हो या नहीं। फाइनली हमारी फुटबॉल बनकर तैयार हो चुकी है और जब वो आदमी उस लड़की को ये फुटबॉल देता है तो वो लड़की खुश हो जाती है।